घने आवरण से सूर्य का प्रकाश छनता है, जो एक नदी को उजागर करता है, जो एक जीवंत जंगल से होकर गुजरती है। नदी बहती है, जो आकाश को पन्ना हरे रंग से गुजरने वाली नीले रिबन की तरह दर्शाती है। साफ पानी के नीचे छोटे छोटे मछली चिकने पत्थरों के बीच फुर्ती से घूमती हैं। उनकी पपड़ियां चमकती हैं। जंगल के हृदय में जीवन पनपता है। हरे रंग की एक सिम्फनी और बहते पानी की कोमल फुसफुसाहट धूप नदी के किनारे को गर्म करती है, क्योंकि कक्कू प्राचीन कछुआ अपनी धीमी यात्रा शुरू करता है। हर कदम जानबूझकर उठाया गया है, जो नरम धरती पर एक निशान बना रहा है। पास में पानी चमकता है। कक्कू अपनी यात्रा जारी रखता है। नदी साफ आसमान को दर्शाती है, जो काकू की शाश्वत यात्रा का मुख्य गवाह है। कक्कू धीरे धीरे चलता है। धूप पत्तियों से छनकर आती है, जो एकांत पेड़ को प्रकाशित करती है। एक छोटा सा रोबिन शालीनता से एक मजबूत शाखा पर उतरता है। रॉबिन पंख फड़फड़ाते हुए अपने हरे भरे क्षेत्र का सर्वेक्षण करता है। रॉबिन चहकना शुरू कर देता है। एक खुशहाल धुन हवा में भर जाती है। इसका छोटा सा गला हर उज्जवल आनंदमय नोट के साथ कंपन करता है। रॉबिन रुक जाता है, फिर अपना गीत फिर से शुरू करता है। जीवन का एक छोटा सा प्रतीक। खुले आसमान के नीचे मिनी, काकू और टिट्टू आनंदमय खेल में एकजुट है। नदी के किनारे की विशालता के खिलाफ उनके आंकड़े छोटे हैं। उनकी बैरों का टोक हंसी हवा में गूंजती है। हर नोट उनकी साझा मासूमियत और लापरवाह भावना का प्रमाण है। धूप पानी पर नाचती है, उनकी आंखों में प्रकाश को दर्शाती है, क्योंकि वे रेतीले किनारे पर एक दूसरे का पीछा करते हैं। नदी उनके बगल में धीरे धीरे बहती है। उनकी असीम ऊर्जा और बचपन की साधारण खुशियों की एक मूक गवाह। जंगल की छत पर अचानक मूसलाधार बारिश होती है। विशाल वर्षा की बूंदें घने पत्तों पर गिरती हैं। प्रत्येक बूंद प्रकृति के क्रोध का एक छोटा सा विस्फोट है। वन का फर्श एक बाढ़ के नीचे गायब हो जाता है, क्योंकि मिट्टी की सुगंध धुंध के साथ उठती है। एक बहरा कर देने वाली दहाड़ हवा में भर जाती है। प्रकृति की कच्ची शक्ति मुक्त हो जाती है। जैसे जैसे जल स्तर बढ़ता है, नदी की सतह से सूर्य की किरणें चमकती हैं। धाराएं बढ़ती गति से घूमती हैं। छोटे मिन्नू पानी में सूरज की रोशनी से चमकते हैं। उनकी हरकतें बढ़ती ज्वार के खिलाफ तेज और उन्मत्त है। नदी का लगातार बढ़ना किनारों को निगलने की धमकी देता है, जो बेकाबू शक्ति का एक मौन भार है। आने वाले तूफान की फुसफुसाहट हवा में बह रही थी, जिससे नदी की बढ़ती उपस्थिति में एक अशुभ स्वर जुड़ गया। कभी शांत रहने वाली नदी एक उमती हुई शक्ति में बदल जाती है, जो सुंदरता और खतरे दोनों को दर्शाती है। छोटे काकू कांपते हैं। उनकी आंखें चौड़ी हैं, क्योंकि निर्दयी नदी की धारा उनके चारों ओर उमड़ती है। उसके छोटे पंख तेजी से पैडल मारते हैं, जो नदी के शक्तिशाली प्रवाह के खिलाफ एक हताश लड़ाई है। हर लहर उसे किनारे की सुरक्षा से और दूर खींचने की धमकी देती है। कक्कू संघर्ष करता है। उसकी भेद्यता नदी के अदम्य बल के खिलाफ स्पष्ट है। घने आवरण से धूप छनकर आती है। तभी एक छोटा पक्षी अचानक दिखाई देता है, जिसके पंख हरे रंग के खिलाफ धुंधले होते हैं। पक्षी नाजुक ढंग से एक शाखा पर बैठता है। उसकी चमकीली आंखें सतर्कता और जिज्ञासा के साथ आसपास का निरीक्षण करती हैं। पेड़ों से एक खुशमिजाज कोयल गूंजती है, जो जंगल की शांत चुप्पी को तोड़ती है। चिंता मत करो, हम तुम्हारे साथ हैं, पक्षी चिल्लाता है। उसकी छोटी सी आवाज आश्चर्यजनक आश्वासन और संकल्प से भरी हुई है। पक्षी फिर से उड़ान भरता है, पत्तियों में गायब हो जाता है, जिससे उसके पीछे आशा की एक स्थायी भावना बनी रहती है। सूर्य नदी की सतह को चूमता है, एक छोटी मछली को रोशन करता है, क्योंकि यह क्रिस्टल क्लियर पानी में नेविगेट करती है। मछली काकू के पास आती है। उसकी पपड़ियां एक हजार छोटे दर्पणों की तरह चमकती हैं, जो सूर्य की उज्जवल चमक को दर्शाती है। एक क्षण का वास्तविक संबंध। छोटी मछली बोलती है। उसकी आवाज पानी में एक कोमल लहर है। मेरे पीछे तैरना। मछली जारी है। उसका याद स्पष्ट और निमंत्रणपूर्ण है। मैं तुम्हें रास्ता दिखाऊंगा। कक्कू ध्यान से देखता है। यात्रा शुरू होते ही आश्चर्य और प्रत्याशा की भावना बढ़ती है। विशाल आकाश के नीचे एक शक्तिशाली लहर उठती है, जिसकी चोटी धूप में चमक रही है। नदी के किनारे पर टकराने के लिए तैयार है। लहर भारी बल से टकराती है, जिससे हवा में स्प्रे ऊंचा जाता है और शांत परिदृश्य में गूंजता है। कक्कू लहर के रास्ते में फंस गया है। उसका भाव आश्चर्य और दृढ़ संकल्प का मिश्रण है, क्योंकि वह प्रभाव के लिए तैयार है। लहर काकू को निगल जाती है। उसकी शक्ति उसे संतुलन से हटाने और उसे बाहर ले जाने की धमकी देती है। धारा के विरुद्ध संघर्ष करते हुए काकू अपने पैर जमाने के लिए संघर्ष करता है। उसकी मांसपेशियां निरंतर बल के खिलाफ तनावग्रस्त है। सांस लेने के लिए हांफते हुए काकू घटती लहर से बाहर निकलता है। उसके कपड़े भीगे हुए हैं। उसकी आंखें उबलते पानी पर टिकी हैं। सूर्य की रोशनी नदी की सतह पर नाचती है, जहां टिट्टू नामक बत्तख शिकारी अंदाज में चक्कर लगाती है। अचानक तेजी से गोता लगाते हुए टिट्टू उतरता है। पानी के खिलाफ पंखों का एक धुंधलापन। चिड़िया की तेज चोंच पानी में घुस जाती है, नीचे अपने अनजान शिकार को निशाना बनाती है। टिट्टू की सटीक पकड़ में नदी के तल से एक कैडिस शेल छीन लिया जाता है। टिट्टू विजयी होकर उठता है। कैडिस शेल अपनी चोंच में दृढ़ता से पकड़े हुए एक पुरस्कार। बहती नदी की पृष्ठभूमि के खिलाफ टिट्टू अपने भोजन को एक छिपे हुए घोंसले में ले जाता है। साफ नदी में नन्ही मछली लगातार धारा के खिलाफ संघर्ष करती है। उसका शरीर धूप में चमकता है। हर मांसपेशी खिंचाव करती है, क्योंकि वह आगे बढ़ने के लिए संघर्ष करती है। नदी के शक्तिशाली प्रवाह के खिलाफ एक लघु युद्ध। पानी मछली के चारों ओर बहता है, जो उस बल की निरंतर याद दिलाता है जिसका उसे सामना करना पड़ रहा है। अपने आकार के बावजूद मछली अटूट दृढ़ संकल्प दिखाती है, जो अपने अस्तित्व के हर तंतु के साथ आगे बढ़ती है। सूर्य पानी की सतह से चमकता है। मछली के अकेले संघर्ष को उजागर करता है। प्रत्येक गति इसी लचीलापन का प्रमाण है। एक छोटा प्राणी एक विशाल चुनौती का सामना कर रहा है। कक्कू नदी के किनारे संघर्ष करता है, थका हुआ लेकिन जीवित। तीन आकृतियां काकू की सहायता के लिए दौड़ती हैं। उनके चेहरे चिंता से भरे हुए हैं। मजबूत हाथ नीचे पहुंचते हैं, काकू को पानी के किनारे से खींचते हुए। काकू हवा के लिए हांफते हुए किनारे पर गिर जाता है, बचाव दल से घिरा हुआ। काकू के चेहरे पर राहत छा जाती है। अपने उद्धारकर्ताओं के प्रति एक मौन आभार। बारिश के पीछे हटने पर जंगल सांस लेता है। पन्ना छत के नीचे एक चमकती दुनिया छोड़ जाता है। सूर्य की किरणें अलग होते बादलों से गुजरती हैं, जो भीगे हुए पत्तों को एक चमकदार प्रदर्शन में रोशन करती है। पानी की बूंदें पत्ते से पत्ते पर गिरती हैं। जंगल अपने आंसू बहा रहा है। बारिश से भरी नदी शांत होने लगती है, जो जंगल के हरे भरे रंगों को दर्शाती है। जीवन की एक सिम्फनी फिर से शुरू होती है, जैसे तूफान के गहन आलिंगन के बाद प्रकृति सांस छोड़ती है। सूर्य की कोमल स्पर्श के तहत जंगल ताजा और जीवंत होकर जागता है। काकू अपने दोस्तों को गले लगाता है। उनकी हंसी शांत हवा में गूंजती है। सूरज की रोशनी शांत नदी पर नृत्य करती है। प्रकृति की सिम्फनी उन्हें घेरे हुए है। नदी के किनारे पर उनके हार्दिक पुनर्मिलन के लिए एक कोमल पृष्ठभूमि। काकू ने घोषित किया, दोस्ती सबसे बड़ी ताकत है। उसकी आवाज दृढ़ विश्वास और गर्मजोशी से गूंज रही थी। टिट्टू जोड़ता है, जहां दोस्ती होती है वहां डर नहीं होता। उनके अटूट बंधन को मजबूत करते हुए मिनी फिश समाप्त करती है, हम हमेशा साथ रहेंगे, अपनी शाश्वत साहचर्य के वादे को सील करते हुए। सूर्य की किरणें नदी पर नृत्य करती हैं, क्योंकि तीन दोस्त आते हैं। उनकी हंसी हवा में गूंजती है। नंगे पैर ठंडे पानी से मिलते हैं। लहरें फैलती हैं, क्योंकि वे नदी में उतरते हैं। एक चंचल छींटा फूटता है, जिससे हवा में हीरे की तरह चमकती बूंदें निकलती हैं। खेल खुशी की चीखों के साथ तेज होता है, क्योंकि वे एक दूसरे का पीछा करते हैं और छींटे मारते हैं। उनके चेहरे खुशी से लाल थे, जो दिन की बेफिक्र भावना को दर्शाते हैं। नदी का किनारा दोस्ती का मंच बन जाता है, जहां हंसी ही एकमात्र भाषा है।